friends, myself Dr. Saurabh. I am a physiotherapist and chiropractic practitioner. Today we are discussing in front of you low back pain. एक हमारे पेशेंट हैं अंकुर जी, उनको लो बैक पेन है. ही इज़ हैविंग पेन सिंस लास्ट 4-5 days. तो बेसिकली हुआ क्या है इनके में कि L4, L5 और L5S1 फैसेट जॉइंट्स लॉक्ड हुआ है. तो आज हम उनका फैसेट जॉइंट्स अनलॉक करेंगे थ्रू टू chiropractic practice for L4, L5, L5S1 non-specific thrust. Set sideways लेंगे, एज करेंगे. Take a deep breath. बैठें सर. Now how's you feel? सर मुझे पहले से काफ़ी बेटर है. मेरा मार्केटिंग का प्रोफाइल है, सिटिंग जॉब मेरी बहुत ज़्यादा है. मुझे बैक में बहुत ज़्यादा पेन था. जब से मैं डॉक्टर सौरभ सर के पास में आ रहा हूँ तब से मुझे काफ़ी रिलीफ है. पिछले 4 दिन से मैं थोड़ा चल भी पा रहा हूँ और बैठ भी पा रहा हूँ. पहले मुझे लेटने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, लेकिन मैं पिछले 4 दिन से बहुत रिलीफ है. सर के पास आके मुझे काफ़ी अच्छा फील भी हो रहा है और काफ़ी अच्छा मैं रियलाइज़ भी कर पा रहा हूँ कि हाँ यार, मुझे यहाँ आना चाहिए, लोगों को सर से ट्रीटमेंट लेना चाहिए. थैंक यू सो मच. थैंक यू.